मम्मी आज खाने में क्या बनाया है? श्रिया बेटी, आज राजमा चावल, ज्वार की रोटी, ये बैंगन भाजा, श्रीखंड, ये बॉइल्ड लौकी का नारियल का जूस और दही बना के सब्जी बनाई है, नो अनियन नो गार्लिक। और ये राजगिरा की सब्जी है, इसके पत्ते ऐसे होते हैं, तो ये राजगिरा की सब्जी है। और ये सैलड है।